देखो बेटे, स्पीड ऑफ द लॉन्गिट्यूडनल वेव किस किस चीज पे डिपेंड करता है बेटे? बल्क मॉडुलस ऑफ द मीडियम एंड द डेंसिटी ऑफ द मीडियम। जो कि लॉन्गिट्यूडनल वेव है बेटे, तो वो सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों के थ्रू पास कर सकता है। ठीक है, तो जब आपने इसका निकाला, क्या निकाला था आपने? स्पीड का फॉर्मूला √k/ρ। अगर सोच बेटे कि अगर मैं साउंड की बात करूं तो साउंड इज ऑल्सो लॉन्गिट्यूडनल वेव, और वो किसके थ्रू पास कर सकता है? एयर के थ्रू, लिक्विड के थ्रू, सॉलिड के थ्रू। आ रही मेरी बात समझ में? तो मैं एयर का एग्जांपल लेता हूं, क्योंकि मोस्टली आप साउंड किसके थ्रू प्रोपेगेट करवाते हैं? एयर के थ्रू प्रोपेगेट करवाते हैं। तो यहां पर के है और रो है, समझ में आ रही बात? यानी बल्क मॉडुलस ऑफ एयर एंड डेंसिटी ऑफ एयर। समझ में आ रही बात? फिर हम बात करते हैं कि कंप्रेसिव स्ट्रेस किसके बराबर है बेटे? K इंटू वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन के बराबर। यानी कि मैं क्या निकालना चाहता हूं बेटे? K निकालना चाहता हूं। तो कंप्रेसिव स्ट्रेस दैट इज इक्वल टू फोर्स अप्लाइड डिवाइडेड बाय A, दैट इज इक्वल टू K इंटू डेल्टा V बाई V। तो F अप्लाइड दैट इज चेंज ऑफ फोर्स या फिर एक्स्ट्रा फोर्स और द एक्सेस फोर्स। समझ में आ रही बात बेटे? दैट विल बी इक्वल टू व्हाट? चेंजिंग प्रेशर। समझ में आ रहा है? तो ये एक्चुअली में था क्या बेटे? ऐसे कि डेल्टा P या फिर dP दैट इज इक्वल टू K इंटू dV बाई। यहां पर V वॉल्यूम है बेटे, वहां पर देख वेलोसिटी के लिए मैंने स्मॉल v इस्तेमाल किया। तो अगर आप किसी एक डेरिवेशन को कर रहे हो, किसी एक चैप्टर को पढ़ रहे हो जिसमें 2-3 बार v यूज हो रहा है, तो आप सिंबल पर मत जाओ बेटे, उसका मीनिंग समझो कि वो क्या कह रहा है, वो याद रखो, ना कि सिंबल याद रखो। तो ये v इज वॉल्यूम, तो k विल बी इक्वल टू व्हाट? dp इंटू v डिवाइडेड बाय dv। समझे या नहीं समझे? क्लियर है या नहीं क्लियर? और क्या बोला बेटे न्यूटन साहब ने कि अकॉर्डिंग टू ठीक है कि अगर मैं एयर में कुछ भी बोल रहा हूं, सपोज इतनी देर से क्लास चल रही है, तो क्या इस एयर का टेम्परेचर बढ़ गया है क्या? नहीं। पहले भी रूम टेम्परेचर था, अभी भी रूम टेम्परेचर है। तो अकॉर्डिंग टू न्यूटन कि द प्रोपेगेशन ऑफ साउंड इन एयर इट्स एन आइसोथर्मल प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस है बेटे? आइसोथर्मल प्रोसेस। तो आइसोथर्मल प्रोसेस का इक्वेशन ऑफ स्टेट क्या था? PV इज इक्वल टू कांस्टेंट या फिर nRT। अरे मेरी बात समझ में? PV क्या है बेटे? कांस्टेंट है, और वो किसके बराबर है? nRT के बराबर है। कोई डाउट है? नहीं। पक्का समझ में आ रहा है? चलिए, तो अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करूं बेटे, तो ये क्या हो जाएगा? PdV प्लस VdP, क्योंकि दोनों चीजें वेरिएबल है, प्रेशर और वॉल्यूम दोनों चीजें वेरिएबल है। तो क्या करेंगे? डिफरेंशिएशन करेंगे। तो एक बार इसको कांस्टेंट लेंगे, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, एक बार इसको कांस्टेंट लेंगे, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, प्रोडक्ट। समझ में आ रही बात? दैट इज इक्वल टू, यहां पर देखो nRT, ये तो कांस्टेंट है भाई, तो उसका डिफरेंशिएशन कितना हो गया? 0। क्लियर? यहां से क्या आया बेटा? देखो P dV दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ V। क्लियर? तो यहां से माइनस ऑफ V इंटू dP डिवाइडेड बाय dV, ये किसके बराबर हो गया? E के बराबर। अब ये माइनस साइन क्यों है ये भी समझाते हैं बेटे। ये माइनस साइन यहां भी लगा हुआ है, देखो क्या हो रहा है कि अगर मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूं तो वॉल्यूम क्या हो रही है? डिक्रीज हो रही है। दैट मीन्स कि व्हेन प्रेशर यानी dP is positive, dV will be negative।
आ रही बात समझ में? यानी मैं किसी चीज को कंप्रेस करूंगा, प्रेशर बढ़ाऊंगा, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। क्लियर है? तो अगर मैं इस पूरे वैल्यू को देखूंगा बेटे तो ये टर्म क्या आएगा? नेगेटिव आएगा। उसी नेगेटिव को पॉजिटिव करने के लिए यहां पर क्या है? माइनस साइन लगा हुआ है। क्लियर है? तो इसका मतलब ये हुआ कि v dp बाई dv ये मैग्नीट्यूड वाइज किसके बराबर है बेटे? p के बराबर है। क्लियर है कॉन्सेप्ट या नहीं है कॉन्सेप्ट क्लियर? पक्का समझ में आ रहा है? चलिए आगे की बात करते हैं। तो मुझे क्या करना है बेटे? वेलोसिटी का फॉर्मूला ये था ना? तो v इक्वल टू रूट ऑफ k। k तो यही है, उसकी जगह पे क्या लिख सकते हैं? p। ये हो गया p डिवाइडेड बाय। क्लियर है कॉन्सेप्ट? पक्का समझ में आ रहा है? और ये p कौन सा p है? चेंजिंग p नहीं है, देखो बेटे, कांस्टेंट वाला p। तो इसका मतलब ये हुआ बेटे कि ये p जो है दैट इज एटमॉस्फेरिक प्रेशर है या नहीं है? और ये रो डेंसिटी ऑफ। क्लियर? अब हुआ क्या बेटे? जब इन्होंने ये फॉर्मूला दे दिया, ठीक है, तो एक साइंटिस्ट थे लैप्लास, ठीक है, इन्होंने क्या किया? v की जगह पे p बाय रो पुट करके वेलोसिटी निकालने की कोशिश। क्लियर? तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर पता है आपको कितना होता है? 10 टू द पावर 5 या फिर 1.0123 इंटू 10 टू द पावर 5। डेंसिटी ऑफ एयर, ये वैल्यू यहां पे पुट किया। तो इट वाज फाउंड दैट ये v की वैल्यू आ रही है 280 मीटर पर सेकेंड। कितना आया बेटे? 280 मीटर। क्लियर है कॉन्सेप्ट या नहीं? करके देख बेटे, p की वैल्यू पुट कर, रो की वैल्यू पुट कर, तुम्हारी वैल्यू जो आएंगी वो कितने के? रफली ये किसके आसपास आएंगे बेटे? 280 मीटर पर सेकेंड के आसपास। क्लियर? जबकि वेलोसिटी ऑफ साउंड इन एयर, वो जब निकाला गया बेटे, दैट वाज व्हाट? 330 से लेकर के 340 मीटर पर सेकेंड के आसपास। आ रही मेरी बात समझ में? तो डिफरेंस कितने का है बेटे दोनों के बीच में? कितने का डिफरेंस है? तो एरर जो था बेटे वो था ऑलमोस्ट 50 मीटर पर सेकेंड का, और ये 50 मीटर पर सेकेंड रफली कितने परसेंट के आसपास है? 20% के आसपास, यानी 17%, 18% के आसपास। तो लैप्लास ने यही बोला कि क्या 20%, 15% का एरर एक्सपेरिमेंटल एरर माना जा सकता है क्या? नो। इसका मतलब कॉन्सेप्ट में ही कोई ना कोई गड़बड़ है। क्लियर? आ रही मेरी बात समझ में? तो लैप्लास ने बोला अकॉर्डिंग टू लैप्लास क्या बेटे कि प्रोपेगेशन ऑफ साउंड इन एयर इज नॉट एन आइसोथर्मल प्रोसेस। पूरा कॉन्सेप्ट उसने उलट, उसने उसके पीछे लॉजिक क्या बताया ये भी समझ लेते हैं। उसने बोला पहला लॉजिक कि आइसोथर्मल प्रोसेस आप इस बिहाफ पे बोल रहे हो कि जिस रीजन में कंप्रेशन हो रही है वहां की हीट, क्योंकि वहां का टेम्परेचर बढ़ रहा है तो वहां से हीट निकल करके रेयरफेक्शन वाले रीजन में जा रहा है, और टेम्परेचर क्या रख रहा है? कांस्टेंट। क्लियर? यानी कि अगर ये है पूरा मीडियम बेटे और इसमें इस पोर्शन में कंप्रेशन है,
इतने पोर्शन में रेयरफेक्शन है, फिर इतने पोर्शन में कंप्रेशन है, इस तरीके से। तो यहां पर जब कंप्रेशन हो रही है तो यहाँ का टेम्परेचर बढ़ रहा है और हीट यहां से निकल करके रेयरफेक्शन में जा रही है, और जो रेयरफेक्शन में एक्सपेंशन ऑफ गैस होंगी ना बेटे, उसमें यूज हो रहा है, सो दैट इसका टेम्परेचर क्या रख रहा है, कांस्टेंट रख रहा है। तो लैपलेस ने बोला कि भाई किसके थ्रू आप एयर हीट पास करवा रहे हो, कंप्रेशन से रेयरफेक्शन में हीट जा रही है, उसका मीडियम कौन है, कौन है, तो बेटे एयर इज अ बैड कंडक्टर ना, एयर इज द इंसुलेटिंग मीडियम, इट्स अ बैड कंडक्टर। तो हीट इतना जल्दी यहां से यहां कैसे जा सकता है, आ रही बात समझ में या नहीं आ रही बात समझ में, कोई डाउट है क्या? नहीं। दूसरा चीज बेटे कि आपने साउंड की फ्रीक्वेंसी देखी है बेटे, 20 हर्ट्ज से कम की फ्रीक्वेंसी हम सुन भी नहीं पाते, नहीं सुन पाते ना, 20 हर्ट्ज से ज्यादा चाहिए, और 20,000 हर्ट्ज तक हम सुन पाते हैं। समझ में आ रही बात? चलो मिनिमम डाटा लेते हैं, ये 20 हर्ट्ज, ये फ्रीक्वेंसी लेते हैं, कोई डाउट है क्या? 20 हर्ट्ज का मतलब हुआ इन 1 सेकेंड 20 वेव्स, यानी कि 20 बार कंप्रेशन और रेयरफेक्शन बना हो। तो एक बार कंप्रेशन और रेयरफेक्शन बनने में कितना टाइम्स लगा हो, 1/20 सेकेंड। समझ में आ रहा है? तो अगर आप ये बोलते भी हो कि नहीं एयर के थ्रू हीट गया हो, तो इतने कम टाइम में हीट का ट्रांसफर कैसे हो सकता है? आ रही मेरी बात समझ में या नहीं आ रही बात समझ में? दोनों चीज उसकी वैलिड लॉजिक थी। क्लियर? कि हीट कैन नॉट ट्रेवल थ्रू द इंसुलेटिंग मीडियम, है ना बेटे, इंसुलेटिंग दैट इज एयर। एंड दूसरा, फॉर्मेशन ऑफ compression and rarefaction is so fast, that means less than 1/20 सेकेंड। समझ में आ रहा है ना? तो इतने कम टाइम में हीट का ट्रांसफर कैसे पॉसिबल है? ठीक है? So this process is not an isothermal, क्योंकि एक इंसुलेटिंग मीडियम लगा हुआ है और यहां से यहां तक जाने के चांसेस ही बहुत कम है, क्योंकि इतना जल्दी जल्दी हो रहा है। तो आइसोथर्मल प्रोसेस हमेशा क्या होता है, स्लो होता है। फास्ट प्रोसेस कौन सा होता है, एडियाबैटिक। तो इसका मतलब प्रोपेगेशन जो है वो आइसोथर्मल होकर के नहीं, एडियाबैटिक प्रोसेस है। क्या कौन सा प्रोसेस है, adiabatic process, that is propagation is an adiabatic process। समझे या नहीं समझे? साउंड का प्रोपेगेशन इन एयर कौन सा हुआ, एडियाबैटिक प्रोसेस हुआ, आइसोथर्मल कभी हो नहीं सकता। अब ये जब ऐसा चीज बोल रहा है तो ये क्या करेगा, प्रूफ करके भी दिखाएगा ना। चलिए बेटे, एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए इक्वेशन ऑफ स्टेट क्या था बेटे, v की पावर गामा दैट इज इक्वल टू कांस्टेंट, यही था ना, v की पावर गामा दैट इज इक्वल टू कांस्टेंट। इसका डिफरेंशिएशन क्या, एक बार v बाहर लेंगे, v का पावर गामा, इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, गामा v की पावर गामा -1 प्लस क्या बेटे, v की पावर गामा dp बाय दैट इज इक्वल टू। क्लियर? पक्का समझ में आ रहा है? एक बार मैंने इसे कांस्टेंट लिया
इसे डिफरेंशिएट किया। एक बार मैंने इसे कांस्टेंट लिया और इसको डिफरेंशिएट किया। कोई डाउट है? पक्का? ले चलो उधर। तो P इंटू गामा इंटू V की पावर गामा माइनस 1 दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ V की पावर गामा इंटू dP बाई dt। क्लियर? ये V की पावर गामा माइनस 1, इसको मैं इधर ला सकता हूं, तो P इंटू गामा दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ V की पावर गामा डिवाइडेड बाय V की पावर गामा माइनस 1 इंटू dP बाई dt। देख बेटे, यहां पर V की पावर गामा है, यहां पर V की पावर गामा माइनस 1 है, तो क्या बच गया यहां पे? V। तो P इंटू गामा दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ V। देख बेटे, नीचे है ना पावर, ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा? माइनस में आ जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस गामा प्लस 1 इंटू dP डिवाइडेड बाई dV। ये माइनस गामा, ये प्लस गामा कट जाएगा, तो यहां पर हो गया बेटे गामा इंटू P दैट इज इक्वल टू माइनस ऑफ V dP बाई dV। और ये V dP बाई dV किसके बराबर था? K के बराबर। जो आइसोथर्मल प्रोसेस में किसके बराबर हो रहा था? P के बराबर। ये एडियाबैटिक प्रोसेस में किसके बराबर हो रहा है? गामा इंटू P के बराबर हो रहा है हमारा। फिर से माइनस साइन मैंने आपको बता दिया है, माइनस साइन किसको इलिमिनेट करने के लिए? व्हेन dP इज पॉजिटिव dV विल बी नेगेटिव, तो ये होल टर्म नेगेटिव होगा, उसको ये माइनस क्या करेगा? इक्वलाइज करेगा। समझ में आ रही बात? पक्का? अब तो रियल फॉर्मूला क्या हो गया फिर? The real formula or the actual formula according to Laplace, that will be velocity is equal to root of gamma into P by rho। समझ में आ रहा है बेटे? पक्का? देख बेटे, इसे मैं और थोड़ा ढंग से लिखूं तो ऐसा लिख सकता हूं, रूट ऑफ गामा इंटू रूट ऑफ P by rho। अरे रूट दोनों पे है, तो मैंने रूट गामा इंटू रूट ऑफ P बाई रो ऐसा इसलिए किया बेटे, क्योंकि P बाई रो का इसका वैल्यू कितना आ रहा है ये मैंने पहले निकाल रखा है, तो इसकी वैल्यू होंगी बेटे रूट ऑफ गामा इंटू 280 मीटर पर सेकेंड। समझे या नहीं समझे बेटे? अरे P बाई रो न्यूटन ने भी तो निकाल के रखा था ना। हाँ, वो गलत था, तो वो गलत कितना था? 20। तो P बाई रो की वैल्यू तो हम कभी भी निकालेंगे तो 280 ही आएगा ना यार। ठीक है। अब गामा फॉर एयर जो है बेटे, एयर इज अ पॉलीएटॉमिक गैस, तो इसका होता है 1.4, यानी 1.5 1.4 के बीच में लगा, तो 1.4 रखा। तो बेटे रूट ऑफ गामा कितना हो जाएगा? इट विल बी 1.2। होगा या नहीं होगा? अरे 1.414। क्लियर है या नहीं क्लियर? तो 1.2 इंटू 1.2 कर बेटे, ये कितना होता है? 1.484। ऐसे ही होता है ना? तो ये रफली किसके बराबर होगा? 1.2 के आसपास। मैंने बोला ना कि 1.4 से 1.5 के बीच में लाई करता है, तो रूट ऑफ गामा रफली किसके बराबर हो जाएगा? 1.2 के बराबर। अब जरा यहां पर वैल्यू पुट कर, तो V कितने के बराबर हो गया? 1.2 इंटू 280। जरा करना बेटे, ये कितना आता है? 336 मीटर पर सेकेंड। समझ में आ रही बात? तो ये वैल्यू पुट करने के बाद जो एक्चुअल वेलोसिटी थी उस रेंज में इसकी वेलोसिटी लाई करने लगी, और इस तरीके से लैपलेस साहब ने क्या किया? अपने आप को करेक्ट साबित किया। एनी डाउट? कॉम्प्लीट फास्ट। नाउ इज फैक्टर अफेक्टिंग
ठीक है। ऐसा कौन कौन सा फैक्टर है जिसपे स्पीड ऑफ द लाइट क्या करता है, डिपेंड करता है। ठीक है, पहले तो हम ये देखते हैं बेटे कि फॉर्मूला क्या है। तो स्पीड ऑफ द लाइट, उसका फॉर्मूला क्या है बेटे, रूट ऑफ गामा पी बाय स्पीड ऑफ साउंड का। हाँ, है ना। तो यहां से आपको सीधा सीधा क्या दिख रहा है, एक तो गामा पे डिपेंड कर रहा है, एक रो पे डिपेंड कर रहा है, और एक पी पे डिपेंड कर रहा है। आ रही मेरी बात समझ में? क्लियर? हाँ। तो इसका मतलब सबसे पहला है बेटे कि नेचर ऑफ मीडियम। क्लियर? तो अगर मैं सॉलिड की बात करूं तो उसमें हाईएस्ट हो जाएगा या नहीं? क्योंकि डेंसिटी सबसे ज्यादा है। ये डेंसिटी नहीं देख पाया, अब ये ही समझा। ठीक है, अगर इस डेंसिटी को देखोगे तो ये था किसके लिए, साउंड के लिए, साउंड के लिए, एयर के लिए। इसमें एयर नहीं है। ठीक है, आ रही मेरी बात समझ में? इसका एक जनरल फॉर्मूला क्या था, अंडर रूट के बाय डेंसिटी। अब आ रही बात समझ में? तो के की वैल्यू बल्क मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, उसकी बात करता है। ठीक है, उसके बेसिस पे अगर हम सोचेंगे तो v की वैल्यू क्या होगी, सबसे ज्यादा होगा सॉलिड में। ठीक है, उससे कम कितने होंगे लिक्विड में, और गैस में क्या होंगे, सबसे कम। समझे? ये लगा, ये मत, इसमें गामा कोएफिशिएंट ऑफ रिजिडिटी भी नहीं है, समझ रहे हो ना। और रिजिडिटी अगर मैं लेता भी तो किसके लिए लेता, ट्रांसवर्स वेव के लिए। हम साउंड की बात कर रहे हैं, इट्स अ लॉन्गिट्यूडनल वेव, तो उसके लिए हम किसकी बात करेंगे बेटे, के की बात करेंगे। समझ में आ रहा है? पक्का? दूसरा, अगर मैं यूनिट वॉल्यूम ले लूं, क्या ले लूं बेटे, यूनिट वॉल्यूम। समझ में आ रही बात? हाँ। तो उस केस में इस फॉर्मूले को थोड़ा बहुत चेंज करो, तो V इक्वल टू हो गया रूट ऑफ, मैं किसकी, अब गैस की, गैस, दैट इज गामा पी बाय रो। रो को क्या लिख सकते हैं, मास बाय वॉल्यूम। इस वॉल्यूम को यहां अप्लाई, कोई डाउट? तो अगर गैस की वॉल्यूम तो पता है ना बेटे, कि अगर मान लो कि यूनिट वॉल्यूम ले ली है, हाँ, या फिर 22.4 लीटर, तो ये m जो होगा वो हो जाएगा मोलर मास। अगर ये v कितना है, 22.4 लीटर है, ये m कितना हो जाएगा, मोलर मास। फिर से समझाओ, नहीं आ रहा समझ में? बेटे डेंसिटी होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो मास की जगह पे अगर मोलर मास यूज करो तो v जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 22.4 लीटर हो जाएगा। समझ में आ रही बात? मैं एक मोल की बात, तो बेटे pv जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ किसके बराबर हो जाएगा, RT के बराबर। हाँ। तो v का फॉर्मूला हो गया रूट ऑफ गामा आर टी, मैंने 1 मोल लिया हुआ, समझ रहे हो ना, डिवाइडेड बाय। अब डिफरेंट गैसेस लो बेटे, तो हाइड्रोजन का मोलर मास क्या है, सबसे लिस्ट है,
है या नहीं? हाँ कार्बन डाइऑक्साइड का मोलर मास ज्यादा है इसके रिस्पेक्ट में। क्लियर है या नहीं क्लियर है? ऑक्सीजन की बात करेंगे तो इंटरमीडिएट होगा, हाइड्रोजन से बड़ा होगा, कार्बन डाइऑक्साइड से छोटा होगा। आ रही मेरी बात समझ में? तो इसका मतलब कि वेलोसिटी इज हायर इन लाइटर गैस as compared to heavier gases. heavier gases. डाउट है बेटे? समझ में आ रहा है? अब इसको देखने के बाद, यानी ये फॉर्मूला देखने के बाद आपको लग रहा होगा कि भाई प्रेशर पे भी डिपेंड करता है, है या नहीं? लेकिन आप जरा सोचो बेटे कि गैस का प्रेशर बढ़ाएंगे तो उसका वॉल्यूम घटेगा या नहीं घटेगा? उसकी डेंसिटी कम, ज्यादा ज्यादा ज्यादा। तो बेटे प्रेशर बढ़ाने से डेंसिटी भी तो बढ़ेंगे, बढ़ेंगे या नहीं? हाँ। तो हम इस फॉर्मूले को देखेंगे बेटे कि प्रेशर बढ़ाने से वॉल्यूम पे इफेक्ट आता है, बट मास ऑफ द गैस दैट विल रिमेन्स कांस्टेंट। तो इसका मतलब प्रेशर को चेंज करें ना चेंज करें उस पर कोई इफेक्ट नहीं होता है। दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ प्रेशर। समझे या नहीं समझे बेटे? क्यों? क्योंकि पीवी क्या रहता है बेटे? कांस्टेंट रहता है। आइडियल गैस के लिए आपने पढ़ रखा। फोर्थ, इस कॉन्सेप्ट को अगर मैं देखता हूं बेटे कि प्रेशर से वॉल्यूम में चेंज आता है, यानी P और V का मल्टीपल क्या है? कांस्टेंट है अगर भाई बेटे, तो किस पे डिपेंड करेगा फिर? T पे डिपेंड करेगा या नहीं करेगा? टेम्परेचर। तो V जो होगा बेटे वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा रूट ऑफ द टेम्परेचर। यहां पे टेम्परेचर क्या है बेटे? एब्सोल्यूट टेम्परेचर। कौन सा टेम्परेचर है बेटे? एब्सोल्यूट टेम्परेचर। एनी डाउट? पक्का समझ में आ रहा है? फिर बेटे गामा, इट्स एन एडियाबैटिक कांस्टेंट, और वो भी किस पे डिपेंड करता है? कि नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करता है। जैसे मोनोएटॉमिक गैस है तो उसका गामा कुछ और है, डायएटॉमिक है तो उसका गामा कुछ और है, पॉलीएटॉमिक है तो उसका गामा कुछ और है। समझ में आ रही बात? तो नेचर ऑफ गैस हमने यहां पर भी लिखा बेटे। ये किस बेसिस पे हमने बोला? अच्छा, ये तो नेचर ऑफ मीडियम हुआ। हाँ। एक क्या होगा बेटे? नेचर ऑफ गैस। आ रही बात समझ में? कि एयर में, यानी गैस में जो ट्रैवल कर रहा है वो किस पे डिपेंड करेगा? गामा पे। अब ये गामा जो है एडियाबैटिक कांस्टेंट, आ रही बात समझ में? किसका? गैस का। अगर हम देखें तो गैस का भी तो डिफरेंट डिफरेंट है, तो उस पर भी डिपेंड कर रहा है। आ रही बात समझ में? अब 2-3 पॉइंट और है बेटे, 2 पॉइंट और। पहला है बेटे ह्यूमिडिटी, और चौथा लास्ट है बेटे इस दोनों को जरा समझते हैं बेटे, ठीक है? ह्यूमिडिटी देख बेटे, जैसे अभी ठंड का मौसम है तो फॉग आ गई, है ना? फॉग क्या है? वाटर वेपर। तो होता क्या है बेटे कि एयर में अगर वाटर वेपर का प्रेजेंस आ गया है तो एयर की खुद की डेंसिटी क्या कर देगा? वो डिक्रीज कर देगा। आपने सुना होगा बेटे कि फॉग के टाइम ब्लॉगिंग नहीं करना चाहिए क्योंकि एयर कंसंट्रेशन क्या है? कम है। आ रही मेरी बात समझ में? तो ये जो मास पर वॉल्यूम है उसको क्या कर रहा है? ये डिक्रीज कर रहा है।
एयर की डेंसिटी को क्या कर रहा है, वो डिक्रीज कर रहा है। समझ में आ रही बात या नहीं आ रही बात? समझ में फिर से समझाऊं, क्लियर है कॉन्सेप्ट या नहीं है कॉन्सेप्ट? इस कारण से चूंकि प्रेजेंस ऑफ वाटर वेपर, प्रेजेंस ऑफ वाटर वेपर डिक्रीजेस। समझ में आ रही बात? सो वेलोसिटी क्या हो जाएंगे बेटे? समझ में आ रही बात? और विंड वेलोसिटी तो आपको पता है बेटे, सी है कि आपने रिलेटिव मोशन वाला चैप्टर पढ़ा था। उसमें क्या था बेटे कि प्लेटफॉर्म मूव कर रहा है और उस प्लेटफॉर्म पे एक पर्सन है, वो भी मूव कर रहा है। तो अगर प्लेटफॉर्म के डायरेक्शन में ही वो पर्सन मूव करता है तो जो एपरेंट वेलोसिटी हो जाती है वो ज्यादा हो जाती है। प्लेटफॉर्म आगे के लिए जा रहा है, जैसे आप एस्केलेटर पे चढ़ रहे हो तो एस्केलेटर ऊपर जा रहा है और आप स्टेशनरी नहीं हो, आप क्या हो, नीचे उतर रहे हो। तो हो सकता है कि आप ऐसा लोगो कि एक ही जगह पे खड़े हो, क्योंकि एस्केलेटर जितना ऊपर जा रहा है आप भी नीचे उतर रहे हो। समझ में आ रही बात? तो इसका मतलब कि विंड वेलोसिटी ऐड होता है किसके साथ? साउंड की वेलोसिटी के साथ। और दोनों ही वेलोसिटी है बेटे, तो दोनों कैसा ऐड होगा? वेक्टर एडिशन होगा। जैसे मान लो कि मैं कुछ बोल रहा हूँ इधर की मुंह तरफ, क्या कर रहे हो, और हवा इधर आ रही है, तो मेरे सामने वाले को वो आवाज ज्यादा अच्छा नहीं सुनाई करके इधर जो खड़ा होगा उसको ज्यादा अच्छा सुनाई देगा। सबसे बेस्ट एग्जांपल, आप अपनी बाइक पे या फिर स्कूटी पे बैठे होते हो तो आप कुछ भी बोल रहे होते हो, पीछे वाला बंदा तो देखना कि वो कैसे बोलता रहता है, मुंह जो है उसके कान के पास ला करके तब उसके कान में कुछ बोलते रहता है। अगर वो पीछे से बोले और बाइक की स्पीड ज्यादा हो रही है तो आगे वाले को नहीं सुनाई देगा बेटे, कम सुनाई देगा उसको। आ रही मेरी बात समझ में? तो इसका मतलब कि विंड वेलोसिटी, जैसे मान लो कि वेलोसिटी ऑफ विंड इधर है और वेलोसिटी ऑफ साउंड इधर है, तो रिजल्टेंट वेलोसिटी इस डायरेक्शन। समझ में आ रही बात? अगर वेलोसिटी ऑफ विंड इधर है और वेलोसिटी ऑफ साउंड इधर है तो दोनों क्या हो जाएंगे? वी नेट जो हो जाएगा वी एस माइनस वी। और अगर ऐसा हो बेटे कि वेलोसिटी ऑफ विंड भी इधर हो, वेलोसिटी ऑफ साउंड भी इधर ही हो, तो ऐड हो जाएगा, तो यहां पर वी नेट जो हो जाएगा वो दोनों ऐड हो जाएगा। एनी डाउट? पक्का समझ में आ रहा है? क्लियर है? हाँ। ठीक है, हमने रिकॉर्डिंग ऑन नहीं की।